दोस्तों हम लोग आए हैं केलवेनीटर एसी चेक करने के लिए। यहाँ पे कस्टमर का जो कंप्लेन था वो उसका कहना था कि जो आउटडोर है जो चालू नहीं हो रहा है, उसी को हम लोग चेक करेंगे। तो हम लोग 224 डिग्री में थे, उसको 16 डिग्री में चालू किए हैं, तो पीछे का आउटडोर चालू हो गया है। चालू होने के बाद देख सकते हैं इसका एसी कूलिंग भी अच्छी तरह से कर रहा है, लेकिन कस्टमर का बोलना था कि ये ट्रिप हो जाता करके। तो हम लोग इसको चेक किए हैं दोस्तों। तो आउटडोर का जो अपना फैन मोटर है वो ट्रिप हो जा वो जो है धीमी चल रहा है, जिस नाम से जो कंप्रेसर जो है ट्रिप हो जा रहा है।